عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الامين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى اله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وجميع الاولياء والصالحين وعلينا معهم اجمعين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين صدق الله مولانا العظيم فقال الله سبحانه وتعالى الى مقام اخر ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم معزز سامعین مناظرین محترم بزم طلبائے قدیم و محبان جامع نظامیہ کے زیر اہتمام ہماری جو سیریز چل رہی ہے اصلاح عقائد و اعمال ایک سلسلے وار سیریز چل رہی ہے جس میں وقتاً فوقتاً یعنی بلا ناغا اعمال کی بھی اصلاح کی جاتی ہے اور عقائد کی بھی اصلاح کی جاتی ہے تو عقائد اور اصلاح عقائد کی اصلاح اور اعمال کی اصلاح یہ دونوں بھی ضروری ہیں تو اسی جو ہماری جو سیریز ہے اصلاح عقائد و اعمال اس کا ایک سلسلہ جو چلتا ہوا رہا ہے اور آج بھی اسی سلسلے کو ہم برقرار رکھتے ہوئے اپنی گفتگو کو کر رہے ہیں آئیے آج جس موضوع پر میں گفتگو کر رہا ہوں وہ موضوع ہے یعنی اخلاق کے متعلق اللہ رب العالمین نے سورۃ الاعراف میں ارشاد فرمایا کہ خذ العفو وامر بالعرف اللہ نے فرمایا کہ در گزر سے کام لو یعنی اللہ نے فرمایا خذ العفو یعنی مومنین کے لیے حکم عطا کیا کہ وہ درگزر سے کام لیں اور بھلائی کا حکم کریں خذ العفو وامر بالعرف بھلائی کا حکم کریں اور جہلا سے کنارہ کشی اختیار کرو اللہ نے فرمایا کہ تم نرمی اختیار کرو درگزر سے کام لو بھلائی کا حکم کرو اور جہلا سے کنارہ کشی اختیار کرو جب یہ آیت مبارکہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام پر نازل ہوئی تو اس وقت میں کچھ صحابہ کرام وہاں پر موجود تھے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے اس آیت کی تفصیل کے متعلق کچھ باتیں پوچھی فرمایا کہ یا رسول اللہ یعنی اس آیت کی تھوڑی تفصیل انہوں نے صحابہ نے دریافت کی آقا علیہ الصلاۃ والسلام سے تو حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے مزید اس آیت کی تفصیل کو ارشاد فرمایا تو فرمایا کہ حضور پاک سے جب پوچھا گیا تو آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے جواب عطا فرمایا کہ تم یعنی فرمایا جو شخص تم سے قطعی تعلق کرے تم جو ہے اس سے تعلق کو قائم کرو فرمایا یعنی اس کی تفصیل میں حضور نے فرمایا خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین کی تفصیل میں آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے پوچھنے پر فرمایا کہ تم کیا کرو اس شخص سے تم جو ہے اپنے تعلق کو جوڑو جو تم کو اپنے تعلق سے دور کر دے گا یعنی تم اس سے اپنے تعلق کو بناؤ جو تم سے دوری اختیار کرے اور جو شخص تمہیں محروم رکھے تم اس کو عطا کرو فرمایا اور جو تمہارے ساتھ زیادتی کرے تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تم اسے درگزر کرو تم اسے معاف کر دو یعنی خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین کی تفصیل میں آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ تم جڑ جاؤ اس سے جو تم سے کٹ جائے فرمایا یعنی جڑنے والوں سے جڑ جانا کوئی کمال کی بات نہیں بلکہ کٹنے والوں سے جڑ جانا یہ بہت بڑے کمال کی بات ہے اور حضور نے دوسری بات فرمائی کہ تم اس سے اپنا تعلق قائم کرو جو تم سے کٹ جائے پھر دوسری بات آقا نے فرمایا تم اس کو عطا کرو تم اس شخص کو عطا کرو جو تمہیں محروم کر دے یہ ایک دوسرے کی ضد ہے کٹنا پھر اس کی ضد جو ہے جڑ جانا تو آقا نے فرمایا جو کٹنے والوں سے تم جڑ جاؤ جو تم کو محروم کرے تم اس کو عطا کرو اور تیسری بات آقا علیہ السلام نے فرمایا جو تم پر زیادتی کرے تو حضور نے فرمایا تم اسے معاف کر دو اخلاق یہ ہے کہ تم اسے معاف کر دو حسن خلق یہ ہے اب آئیے کہ یہ بات اگر آپ دیکھیں گے پوری دنیا میں تیزی کے ساتھ جو اسلام پھیلا ہے بہت سے لوگ کہتے ہیں غیر مسلم لوگ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اسلام جو ہے تلوار کی بنیاد پر پھیلا ہے اسلام تلوار کی بنیاد پر پھیلا ہے یہ بات یاد رکھ لیں کہ تلوار سے صرف گردنیں جھکائی جا سکتی ہیں گردنیں جھکائی جا سکتی ہیں آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے لوگوں کی گردنیں نہیں جھکائی صرف گردنیں نہیں جھکائی بلکہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے لوگوں کے دلوں کو جھکایا جب انسان کا جب دل جھک جاتا ہے اور انسان کا جب دل جب جھک جاتا ہے تو گردنیں خود بخود جھک جاتی ہیں تلوار سے صرف انسان کی گردن کو جھکایا جا سکتا ہے مگر دل کو جھکایا نہیں جا سکتا جو یہ کہتے ہیں کہ اسلام
तलवार की बुनियाद पर फैला है वो बिल्कुल गलत बात है। इस्लाम जो पूरी दुनिया में इतनी तेजी के साथ फैला है वो सिर्फ और सिर्फ अखलाक की बुनियाद पर फैला है। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का जो खुल्क है, अकालसलाम का जो अखलाक है, उस अखलाक को देखते हुए इस्लाम बड़ी तेजी के साथ पूरी दुनिया के अंदर फैला। तो इस्लाम तलवार से नहीं बल्कि इस्लाम अखलाक से फैला, और जब अखलाक से इस्लाम फैला, लोगों की जब दिलें झुके हैं, जब कल्ब झुक गया, लोगों का दिल झुक गया, और उस तरह जो है उनकी गर्दनें खुद ब खुद झुकती गई, आका अलैहिस्सलाम ने लोगों के कुलूब की तरफ तवज्जो फरमाई और हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ात को पेश किया। अगर आप पढ़ेंगे यानी कुरान मजीद को, अहादीस मुबारक को पढ़ेंगे तो ये बात सामने आएगी कि हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने कुफ्फार मक्का के सामने अपनी जो बात को पेश किया, दावत उनके सामने पेश की, कलमा उनके सामने पेश किया, तो उस कलमा को पेश करने से पहले अकाल सलाम ने 40 साल तक उनके सामने अपनी जात को पेश किया। अकाल सलाम ने तो जात को जब हजूर पाक सलाम ने पेश किया, उनसे पूछा पहले कि मैं तुम्हारे दरमियान कैसा हूं, तो कुफ्फार मक्का ने कहा कि आप मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अमीन हैं, आप सादिक हैं। हजूर पाक सलाम के उन औसाफ को उन्होंने बयान किया, तो हजूर पाक सलाम ने अपनी जात को जब पेश किया, जब हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की ज़ात मैंने यानी अमीन बताई गई, सादिक बताई गई, हर वो एतबार से हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की जो ज़ात थी, तो उन्होंने इनका एतराफ़ किया हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का। हत्ता कि रिवायतों में यहाँ तक सीरत के अंदर मौजूद है कि अगर कोई कुफ्फार मक्का उस दौर जाहिलियत में यानी हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के ऐलान नबूवत से कबल उस दौर में अगर उन्हें कहीं अरब से बाहर जाना होता था, तो उनके अगर मालों के तहफ़ की बात आती थी, अगर उनके औलाद के तहफ़ की बात आती थी, उनकी बच्चियों के तहफ़ की बात आती थी, तो उस वक्त में वो लोग अपने जब घरों से निकलते थे तो अपना माल भी हुजूर के पास रखे जाते थे, अपने घर के अपने घर वालों को हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में इन्हें हुजूर के पास रख के जाया करते थे। उनको मालूम था कि हमारे घर वाले भी महफूज रहेंगे, हमारी माले भी महफूज रहेंगे। तो गोया जब हुजूर ने उनके सामने पूछा कि मैं तुम्हारे दरमियान कैसा हूँ, तो जब हुजूर पाक के उन औसाफ को जब उन्होंने बयान किया, तो आगे अकाल सलाम ने आगे फरमाया कि कहो। हुजूर ने उसके बाद उनके सामने कलमा पेश किया, अकाल सलाम ने उनके सामने दीन पेश किया। तो हुजूर ने ये बात याद रख लें कि जब कुफ्फारे मक्का के सामने अरब में जब अपना कलमा और दीन शरीयत इस्लाम को जब पेश किया, दीन को जब बताया कि कहो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल हैं, जब अकाल सलाम ने उनके सामने बात पेश की, तो बात पेश करने से पहले अकाल सलाम ने 40 साल तक उनके सामने अपनी ज़ात को पेश किया। तो सुभान अल्लाह, तो जब हुजूर ने बात को पेश किया, तो उस तरह कुफ्फारे मक्का यानी बड़ी तेज़ी के साथ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन जो शरीयत और दीन मुहम्मदी हैं, इस्लाम है, उनको उन्होंने कबूल किया और बड़ी तेज़ी के साथ जो है वो अपने आबा व अजदाद का जो दीन था वो कुफ्र व शिर्क पर थे, उसको छोड़कर वो लोग जो है हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के लाए हुए दीन दीन इस्लाम पर उन्होंने जो है ना बड़ी खुशी के साथ उन्होंने जो है इस्लाम को उन्होंने कबूल किया और वो ईमान वाले बन चुके हैं। तो पता ये चला कि हुजूर ने अपनी ज़ात को पेश किया है, और मौजूदा वक्त में मुसलमान जो हर जगह पर ज़िल्लत व रसवाई का जो सबब बनते जा रहे हैं कि लोग मुसलमानों को देखकर इस्लाम के करीब तक नहीं आ रहे। वजह यह कि हमारा खुल्क जो हमारा अखलाक है ये बिल्कुल दिन ब दिन उसका जो ग्रेड है वो बढ़ नहीं रहा है, अखलाक हमारा बेहतर नहीं हो रहा है, बल्कि हमारा अखलाक जो है ना वो दिन ब दिन गिरता जा रहा है। यही वजह है कि गैरों के नज़दीक हमारी जो शबीह हैं, जो हमारी जो पहचान है, वो दिन ब दिन मुतासिर होती चली जा रही है। औरों के सामने जो हमारा किरदार होना चाहिए था, हमारे जो अखलाक होना चाहिए था, हमारा जो अमल होना चाहिए था, और जैसे अकाल सलाम ने हमें बताया है, उससे हमारी दूरी की वजह है कि हमारे अखलाक दिन ब दिन गिरते जा रहे हैं। ये वजह है कि गैरों के सामने हमारी ज़ात मोतबर नहीं कहला रही है। तो गोया हमें चाहिए कि अखलाक को अपने बेहतर कर लें और अपना खुल्क बेहतर कर लें, कि इस तरह जो है ना बाज़ लोग हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के ज़ाहरी हयात के बाद तशरीफ़ लाए और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की ज़ात के मुतालिक जो है बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा, ऐ मोमिन बताइए कि हुज़ूर का खुल्क कैसा था, हुज़ूर का अखलाक कैसा था। तो हदीस मुबारक के अंदर मौजूद है, बीबी आयशा फरमाती है कि काना खुल्कुहु अल-क़ुरान, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के अखलाक सरापा कुरान था। फरमाए सुभान अल्लाह, जिन्होंने हुज़ूर को नहीं देखा था और हुज़ूर के मुतालिक उन्होंने बीबी आयशा सिद्दीक़ा से पूछा हुज़ूर का खुल्क कैसा था, अखलाक कैसा था, तो फरमाया काना खुल्कुहु अल-क़ुरान, क्या तुमने कुरान को नहीं पढ़ा, कुरान पाक को नहीं पढ़ा, कि कुरान निकाना कुलकू अल कुरान, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का जो अखलाक जो था वो बिल्कुल सरापाए कुरान था। फरमाया
तो आज हुस्न खुल्क के ताल्लुक के, अच्छे अखलाक के ताल्लुक से मैं दो तीन हदीसें आपके सामने रखता चलूंगा। रिवायत में है कि हजरत उसामा बिन शरीक वो रिवायत करते हैं, फरमाते हैं कि एक मरतबा मेरी मौजूदगी में बास दिहाती, हज़रत उसामा बिन शरीक फरमाते हैं कि मेरी मौजूदगी में, मैं हुजूर के पास मौजूद था उस वक्त में, जो है ना मेरी मौजूदगी में कुछ दिहाती लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और उन्होंने जो है ये दरियाफ़ कर रहे थे कि इंसान को मिलने वाला सबसे बेहतरीन जो अतिया है खुदावंदी की तरफ से, अल्लाह ताला की तरफ से, वो क्या है। जो आराबी लोग होते थे, बद्दू लोग होते थे, जो हुजूर की मजलिस में आए, उन्होंने पूछा कि या रसूलल्लाह सबसे बेहतरीन अतिया, सबसे बेहतरीन तोहफा जो अल्लाह की बारगाह से जो बद्दू की तरफ आया है वो क्या है। तो आका अलैहिस्सलाम ने जवाब अता फरमाया, अच्छा अखलाक फरमाया, हुस्नुल खुल्क फरमाया, अच्छे अखलाक फरमाया। और एक हदीस में हुजूर ने फरमाया कि हुस्नुल खुल्क निस्फुद्दीन, अच्छे अखलाक जो है वो आधा दीन है फरमाया, अच्छे अखलाक आधा दीन है फरमाया। और इसी तरह जो है हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं और अकाल सलाम ने इरशाद फरमाया, इंसान अच्छे अखलाक के ज़रिए से आखिरत में बुलंद दर्जात और बेहतरीन मुकाम हासिल कर लेता है, अगरचे कि इसकी इबादत कम होती है। फरमाया सुभान अल्लाह, हुजूर ने इरशाद फरमा दिया कि इंसान जो है अच्छे अखलाक के ज़रिए से आखिरत में बुलंद दर्जात पाएगा वो शख्स और बेहतरीन मुकाम को हासिल कर लेता है सिर्फ और सिर्फ अच्छे अखलाक की बुनियाद पर, अगरचे कि इसकी इबादत कम हो। यानी इंसान की अगर इबादत कम है मगर अखलाक बड़ा अच्छा है तो आखिरत के अंदर जो दर्जात की जो बुलंदगी होती है वो अच्छे अखलाक की वजह से होती है, अगरचे कि बंदे के अमल कम हैं। तो आमाल अगर कम हैं लेकिन अच्छे अखलाक की वजह से अल्लाह तबारक व तआला आखिरत में जो है उसके दर्जात को जो है बुलंद फरमाएगा। और इसी तरह जो है बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन आप फरमाती हैं कि हुज़ूर नबी करीम ने इरशाद फरमाया, बंदा मोमिन अच्छे अखलाक के ज़रिए से, यानी जो उसका खुल्क है, अच्छे अखलाक है, उसके जो बिहेवियर है, उसकी जो गुफ्तगू है, उसका जो बोलना, उसके जो अखलाक है, उसके जो खुल्क है, फरमाया बंदे मोमिन अच्छे अखलाक के ज़रिए रात के वक्त नमाज पढ़ने और दिन के वक्त रोज़ा रखने वाले इबादत गुजार जैसा मुकाम हासिल कर लेता है। यानी अगर कोई बंदा रातों में इबादत करने वाला है, दिन में रोज़े रखने वाला है, तो उस बंदे को जो अल्लाह का कुर्ब मिलता है। बीबी आयशा ने इरशाद फरमाया, हुजूर ने कहा अच्छे अखलाक वाला शख्स वो मुकाम हासिल कर लेता है। यानी बताया ये गया कि जो रातों को इबादत करने वाला, दिन में रोज़े रखने वाला, जो इन इबादतों के ज़रिए से जो मुकाम उस बंदे को हासिल होता है, अच्छे अखलाक वाले को अल्लाह तबारक व तआला वो मुकाम अता फरमा देता है। तो अच्छा खुल्क, अच्छे अखलाक, हमें चाहिए कि अच्छे अखलाक के हामिल हो जाए। और लोग जो है अखलाक की वजह से करीब होते हैं, इल्म की वजह से। आपके लोग आपके करीब तब होंगे, आप पे गुफ्तगू जो ऐसे होगी, आपके अखलाक अच्छे होंगे, लोग हमारे करीब आएंगे और हमसे दीन सीखेंगे। खुल्क अच्छा ना हो, अखलाक अच्छे ना हो, हमारी गुफ्तगू अच्छी ना हो, तो लोग हमसे ना करीब आएंगे ना हमसे दीन को हासिल कर सकेंगे। आपका इल्म जो है या हमारा इल्म जो है, ये उस वक्त जो है लोग हमसे करीब होकर हमारे इल्म से इस्तेफादा करेंगे तो हमारे अखलाक बेहतर होंगे। तो लिहाजा हमें चाहिए कि यानी कहने और सुनने हर दोनों शख्स को ये ज़रूरी है कि हम अपने अखलाक को बेहतर करने के लिए, अच्छा बनाने की कोशिश करनी चाहिए। आइए मैं सहाबा कराम और हबीब इत्तिहार के दो तीन वाक़यात आपके सामने रख के अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करता चलूँ, ताकि जो है इनको जो हुज़ूर पाक अलैहि सलाम की जो ख़ुरबत होने की सबब से हुज़ूर नबी करीम का जो खुल्क, हुज़ूर के जो अखलाक को उन्होंने देखा, ये हुज़ूर के जो अखलाक थे उसके बेशुमार वाक़यात आप बारह मरतबा सुनते हुए आ रहे हैं कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम जो हुज़ूर की सोहबत, हुज़ूर की जो सोहबत उन्हें नसीब हुई है, उस सोहबत की वजह से उन्हें जो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम को देखने से, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की जो सोहबत उन्हें मिली और वो जो खुल्क, अच्छे अखलाक हुज़ूर की ज़ात में देखा, हुज़ूर की तालीमात को देखा और उनके अंदर भी देखिए कैसा जो है अखलाक था। मैं सबसे पहले हज़रत बीवी हज़रत मौलाए कायनात सैयद अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक से दो बातें आपके सामने रखूँगा। पहली बात तो यह है कि मौला अली मुर्तज़ा शेर खुदा, इनको नस्बत भी है सहाबियत से भी, सहाबी रसूल भी हैं, चचाज़ाद भाई भी हैं और जो है हुज़ूर की अहल बैत पंजतन पाक में आप शामिल हैं। यानी जहाँ सहाबी हैं वहीं पर अहल बैत यथार भी हैं, हुज़ूर के घरवालों में से आपका शुमार होता है। मौला अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु अजल करीम ने एक मरतबा जो है आपके अखलाक को देखें, ये जो है ना आप खलीफा राशिद भी हैं आप
सरकार दो आलम ने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन। ये जो आपकी खिलाफत मौला अली अल मुर्तजा की है, जो खुलफाए राशिदीन की जो खिलाफत है इमाम हसन मुश्तबा तक, ये जो है हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की खिलाफत है, यानी मिनहज अल नबूवा, यानी वो जो तर्ज, वो जो तरीक़ा है, जो रास्ता है, वो यानी हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरे बाद खिलाफत इतना वक्त कायम रहेगी जो इमाम हसन मुश्तबा पर आकर ख़त्म हो जाती है। तो हज़रत अली की मुर्तज़ा शेर खुदा जो है एक मरतबा अपने खादिम को चंद मरतबा आवाज़ दी, लेकिन इसने कोई जवाब नहीं दिया। हज़रत अली ख़ुद जो है इसे देखने के लिए उठे और तो इसे देखा, वो आराम फरमा रहा है, वो लेटा हुआ है, आराम से लेटा हुआ है। आपने इसे दरियाफ़ किया मौला अली की मुर्तज़ा ने कि क्या तुम्हें मेरी आवाज़ सुनाई नहीं देती? इसने अर्ज़ किया ज़रूर सुनी थी। हज़रत अली को फरमाया मैंने ज़रूर सुनी थी आपकी आवाज़ को। तो आपने फरमाया फिर तुमने जवाब क्यों नहीं दिया? इसने आज किया मुझे मालूम था अगर मैं जवाब ना भी देता तो जो है मुझे कोई सदा नहीं मिलती। यानी आपकी ज़ात से मुझे यकीन है कि आपने मुझे पुकारा, मैंने आपके आवाज़ को सुना, जवाब भी नहीं दिया। मैं ये भी जानता हूँ कि मैं जवाब ना भी दिया तो मुझे कोई सदा आपकी तरफ से मिलने वाली नहीं। खादिम था, गुलाम था तलीजुल मुर्तदा का। बस इस वजह से वो खादिम कहता है इस वजह से मैं काहिली का शिकार हो गया। अरे हज़रत अली की तरफ से अगर जवाब मैं ना भी दूँ, अगर वो सब मुझे पुकारे और जवाब ना भी दूँ, मुझे तो कोई सज़ा मिलने वाली नहीं है, और इसी वजह से मैं जो है ना काहिली का शिकार हो गया और जवाब नहीं दिया। हज़रत अली अल मुर्तज़ा ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हें अल्लाह की रजा की खातिर आज़ाद करता हूँ। अल्लाह अकबर। ये हज़रत अली का खुल्क देखिए, अखलाक देखिए। अगर आज के ज़माने में कोई होता खादिम को, अगर वो पुकारता जवाब नहीं देता तो हम कितना उस पर बरसते, कितना उसको हम पुकार देते कि मेरी आवाज़ सुन के तू मुझे नज़रअंदाज कर दिया या सुनकर अनसुनी कर दिया। मगर ये अली अल मुर्तज़ा थे और वो अली अल मुर्तज़ा का खुल्क था, वो अखलाक था आपका। आप फरमाते हैं कि बस आपको उसने कहा कि मैं जानता हूँ कि मैं आपकी आवाज़ सुन के जवाब ना दिया और मैं ये भी जानता हूँ कि आपकी तरफ से मुझे कोई सदा भी नहीं मिलेगी और इस वजह से मैं काहिली का शिकार हो गया, जवाब ना दिया। तो अली अल मुर्तज़ा ने फरमाया कि मैं तुझे अल्लाह की रजा की खातिर मैं तुझे आज़ाद करता हूँ। ये हज़रत अली का खुल्क था, ये हज़रत अली के अखलाक थे। इसी तरह आइए कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला का एक वाक़िया भी आपके सामने रखता चलूँ कि आपका दौर खिलाफत है तो आप अपने दौर खिलाफत में बरसरे मिंबर इरशाद फरमाया, क्या फरमाया लोगों से, हक़ महर ज़्यादा ना करो फरमाया, हक़ महर ज़्यादा मुकर्रर ना किया करो। आप फरमाते हैं लोगों से हक़ महर की ज़्यादती और ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ होने की निशानी करार दी जाएगी तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जो है इस बात के ज़्यादा मुस्तहक़ थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अज़वाज़े मुतहरात या साहिबज़ादियों का जो महर दिगर मुसलमान ख़वातीन से ज़्यादा होता। कहा कि आप लोग, हज़रत उमर ने लोगों से कहा कि यानी बीवियों का जो हक़ महर है उसको जो है ना ज़्यादा मुकर्रर ना किया करो क्योंकि हक़ महर की जो ज़्यादती है ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ होने की निशानी करार दी जाए। तो आपने फरमाया अगर ज़्यादा हक़ महर देना होता तो आका अलैहिस्सलाम अपने अज़वाज मुतहरात को, अपनी साहिबजादियों का जो है ना जब निकाह हुआ तो जो है उस वक्त में जो है महर के जो दिगर मुसलमान खवातीन से ज़्यादा होता था तो हुजूर नबी करीम ने ज़्यादा नहीं किया, तो लिहाजा जो है ज़्यादा मुकर्रर ना किया जाए। ये सुनकर मजमूए में एक खातून उठकर खड़ी हुई और बोली कि अमीरुल मोमिनीन आपकी राय दुरुस्त नहीं है क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया व इन आतई तुम इहदाहुन्ना क़िनतारन फला ताखुज़ू मिन्हु शैया, अगर तुम अपनी बीवी को महर के तौर पर सोने का ढेर भी दे दो तो इसमें से कुछ भी वापस ना लो, फरमाया कुछ भी वापस ना लो। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया एक बात यह कि जिस महर का जो है ना ताजुन जब आका अलैहिस्सलाम ने नहीं किया तो आप कौन है उमर इस राय को जो इस हक़ महर को ताजुन करने वाले, कम करो कहने वाले, कम मुकर्रर करो करने वाले आप कौन होते जबकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया? तो उस वक्त हज़रत उमर ने फरमाया कि औरत की राय दुरुस्त है, मर्द यानी हज़रत उमर की अपनी राय जो है दुरुस्त नहीं फरमाया, यानी मर्द ने ख़ता की और औरत ने जो है उसकी इसलाह फरमाई। यानी जो जवाब होता है ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है कि जो है ना औरत की राय दुरुस्त है और मर्द की राय यानी हज़रत उमर कहते हैं अपनी राय को मैं दुरुस्त नहीं कहता हूँ फरमाया। ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अखलाक देखिए, खलीफा वक्त हैं, बरसरे मेंबर अपनी बात को पेश कर रहे हैं, मगर एक औरत उठकर जो है बरसरे आम हज़रत उमर को टोकती है तो हज़रत उमर जवाब दे के फरमाते हाँ तुमने सच कहा, मैं अपनी राय को गलत कहता हूँ कि मैं अपनी राय को जो है बात जो पेश की वो दुरुस्त नहीं फरमाया।
तो ये हज़रत उमर का भी अखलाक देखिए कि वो खातून जानती थी हज़रत उमर है, लेकिन इसके बावजूद अपनी बात को पेश किया और हज़रत उमर ने उस बात का एतराफ़ भी फरमाया। आइए मैं आखिरी बात हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक़ से एक बात आपके सामने रखता चलो। और एक मरतबा हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने एक शख्स को बतौर ताज़ीर सदा देने का हुक्म जारी किया और आपका ये हुक्म सुनकर इस शख्स ने आपको बुरा भला कहना शुरू कर दिया। किसी गुनाह की वजह से आपने हुक्म जारी कर दिया, हद जारी करवा दी, तो आपने जो है उसके बाद उस शख्स ने हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। आपने हुक्म दिया इस शख्स को छोड़ दो पर। अल्लाह अकबर। हाज़रीन ने अर्ज़ किया ये शख्स सदा का मुस्तहक होने के बावजूद आपको बुरा भला कह रहा है, तो फिर आप इसे क्यों छोड़ रहे हैं भाई? ये तो शख्स गलती किया, आपने इसको सदा का हुक्म जारी किया, और ये शख्स आपको अगर जो बुरा भला कहता है तो आप उसको फिर हुक्म देके इसको आज़ाद क्यों कर रहे हैं, इसको छोड़ क्यों रहे हैं? ये शख्स तो सदा का मुस्तहक था, उसको मुस्तहक होने के बावजूद भी वो जो है ना आप उसको आज़ाद कर रहे हैं। तो आपने फरमाया जब इसने मुझे बुरा भला कहा तो मेरे दिल में गज़ब की कैफियत पैदा हुई, अब अगर मैं इसे सजा देता तो मेरा नफ्स इससे खुश होगा, इसलिए मैंने अल्लाह ताला की रजा के हुसूल के लिए इस शख्स को मैंने जो है कोई सजा मुकर्रर नहीं की, इसको आज़ाद किया। अब आइए कि हज़रत लुक़मान हकीम का जो वाक़या है वो आपके सामने रखे, अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करूँ। हज़रत लुक़मान हकीम एक मरतबा हज़रत हकीम लुक़मान के साहिबजादे लुक़मान हकीम के साहिबजादे ने इनसे दरियाफ़्त किया, अपने वालिद से हज़रत लुक़मान से दरियाफ़्त किया, अगर इंसान को कोई एक नेमत कबूल करने का इख्तियार दिया जाए तो वो कौन सी नेमत इख्तियार करना चाहे? अगर इंसान को किसी नेमत को कबूल करने का इख्तियार दिया जाना है तो बाबा जान बताइए वो कौन सी नेमत को इख्तियार करे? तो आपने फरमाया दीन, अल्लाहु अकबर, दीन को इख्तियार करे। यानी अल्लाह की जो बेशुमार जो नेमतों में सबसे बड़ी नेमत जो है बंदे के लिए क्या है? दीन है। फरमाया अल्लाह दीन। इसने दरियाफ़्त किया अगर दो नेमतों का इख्तियार दे दिया जाए तो फरमाया दीन के हमरा हलाल माल, ताकि इंसान का जो दिल है लालच की आफत से महफूज रहे। साहिबजादा ने फिर दरियाफ़्त किया अगर तीन नेमतों का इख्तियार दिया जाए तो आपने फरमाया दीन, हलाल माल और सकावत, फरमाया ताकि सकावत के जरिए से दुनियावी उखरवी सआदत की बुनियादें मुस्तहकम हो सकें। इसने फिर दरियाफ़्त किया कि बेटे ने कहा अगर चार का इख्तियार दिया जाए तो आपने फरमाया दीन, हलाल माल, सकावत और हया, ये चार बातें आपने फरमाई, चार चीज़ें, क्योंकि हया की बदौलत इंसान अपने माल को अल्लाह ताला की नाफरमानी के कामों में खर्च करने से वो शर्माएगा। फरमाया इसने अर्ज़ किया, फिर बेटे ने अर्ज़ किया कि अगर पांच का इख्तियार दिया जाए तो आपने फरमाया दीन, हलाल माल, सकावत, हया और अच्छे अखलाक। अल्लाह अकबर। आखिर में जो है अखलाक फरमाया, अच्छे अखलाक फरमाया। फिर आपके साहिबजादे ने अर्ज़ किया अगर छः का इख्तियार दिया जाए तो आपने फरमाया मेरे बेटे जिस शख्स को ये पांच नेमतें हासिल हो जाएं वो अल्लाह ताला का बरगुजीदा बंदा बन जाता है, इसे किसी और नेमत की ज़रूरत बाकी नहीं रहती। फरमाया सुभान अल्लाह। ये मकाम, ये मरतबा यानी सहाबा कराम, ताबईन, अतिबा ताबईन, बुजुर्गान दीन, औलिया सालिहीन के ये जो है उनके हुस्न कुल के मुताबिक कुछ बातें मैंने आपकी गोशे गुजार किया। हमें चाहिए कि जो है अपने अखलाक को हम बेहतर करें, और जो है अपना खुल्क अगर हम बेहतर कर लेंगे, अखलाक बेहतर करेंगे, तो औरों के नज़दीक भी जो है यानी गैर जो मुस्लिम अहबाब हैं वो मुसलमानों को जब देखते हैं तो मुसलमानों के वो किस को देखते हैं? उन मुसलमानों के अमल को देखते हैं, उसके जो अखलाक को देखते हैं। तो लिहाजा वो मुसलमानों के मुताबिक अपनी राय को कायम करते हैं वो अच्छे हैं या बुरे हैं इल्म से, क्योंकि उनको मालूम नहीं है मुसलमानों के पास जो इल्म दीन है, शरीयत है, दीन है, वो क्या है वो नहीं जानते, बल्कि मुसलमानों के अखलाक से अच्छे और बुरे का वो तायुन करते हैं। तो हमें चाहिए कि अपना खुल्क, अपने अखलाक को हम बेहतर करने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में 10 दुआ हूँ, परवरदिगार आलम हम सबको कहने और सुनने से ज़ायद अमल करने की तौफीक अता फरमाएँ। वमा अलैना इल्लल बलाग।